एक ऐसी जगह जहां जीवन और प्रकृति एक दूसरे को आकार देते आए हैं, लेकिन इस विशाल भूमि के असली निर्माता कोई और नहीं बल्कि हाथी है। ये सिर्फ जंगल के राजा नहीं बल्कि पूरे पारिस्थितिक तंत्र को नियंत्रित करने वाले इंजीनियर हैं। एक विशाल आकार, एक विशाल प्रभाव। हाथी हर दिन 150 किलो तक भोजन खा जाते हैं। ये पेड़ों की शाखाएं तोड़ते हैं, झाड़ियों को कुचलते हैं और घास के मैदानों को नया स्वरूप देते हैं। ये जहां से गुजरते हैं वहां का परिदृश्य हमेशा बदल जाता है। जब हाथी बड़े बड़े पेड़ों को गिराते हैं